हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक और नई वीडियो जिसमें कि हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं HP की तरफ से आने वाले एक गेमिंग कीबोर्ड का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये है हमारा HP की तरफ से आने वाला एक गेमिंग कीबोर्ड जिसका कि मॉडल नंबर है K300 एंड ऐसा इसका कुछ डिज़ाइन है एंड नीचे की तरफ इसमें कुछ इसकी स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं। तो इसमें आपको एक हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन मिल जाता है एंड इसमें आपको LED रेनबो लाइट्स मिल जाती हैं। ये एक पूरा RGB कीबोर्ड नहीं है, इसमें आपको मिलता है बैकलिट। तो इसमें जो आप कलर्स हैं इनको चेंज नहीं कर पाएंगे, तो उसके बारे में हम आगे और डिटेल्स में बात करेंगे। बट यहाँ पे कुछ और स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं कीबोर्ड की, तो पहले हम उनको चेक कर लेते हैं। तो ये एक USB वायर्ड कीबोर्ड है एंड इसमें जो नंबर ऑफ़ बटन्स आपको मिल जाते हैं वो 104 बटन आपको इसमें मिलते हैं एंड बटन प्रेस डिस्टेंस जो है वो है 2 mm का। एंड जो बटन प्रेस फोर्स है, जो आपको जिस फोर्स से इसको प्रेस करना है वो 50 ग्राम और प्लस माइनस 5 ग्राम्स तो है। एंड जो इसको पावर आउटपुट चाहिए तो वो है DC 5 वोल्ट। एंड इसमें आपको मल्टीमीडिया बटन मिल जाते हैं 6 कॉम्बिनेशन FN की के साथ। एंड ये मोस्टली सभी ऑपरेटिंग सिस्टम पे आपका काम करता है। एंड यहाँ पे कुछ और इन्फॉर्मेशन दी गई है, जैसे कि इसका प्राइस जो कि है 1799 का एंड ये एक मेड इन चाइना प्रोडक्ट है। मैंने इसको परचेज़ किया है अमेज़ॉन से 1000 रुपीज़ का, तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से जाके इसका प्राइस चेक कर सकते हैं। तो कुछ ऐसी थी इसकी पैकेजिंग। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं एंड चेक करते हैं बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिलता है। तो ये हमने कर लिया है अपने कीबोर्ड को ओपन एंड कुछ ऐसा दिखता है ये हमारा कीबोर्ड। तो बिल्ड क्वालिटी काफ़ी सॉलिड है एंड जो इसकी वायर की क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी है। इसको हम ओपन कर लेते हैं। तो ये एक USB वायर्ड कीबोर्ड है एंड जो वायर है वो भी काफ़ी अच्छी है। तो एंड जो इसकी वायर की लेंथ है वो भी काफ़ी अच्छी खासी है, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी इसको कनेक्ट करने में। एंड जो कीबोर्ड का मटेरियल है ये प्लास्टिक मटेरियल है, पॉलीकार्बोनेट से ये बना हुआ है, तो इसकी भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। तो कीज़ भी काफ़ी सॉलिड है। तो नीचे की तरफ चेक कर लेते हैं। नीचे आपको इसमें हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ से आप इसका हाइट एडजस्टमेंट कर पाएंगे। अगर आपको नहीं करना है तो इसको आप बंद कर सकते हैं। यहाँ पे आपको नीचे की तरफ मिल जाएगी एंटी स्किड ग्रिप। तो अगर आप इसको फ्लैट सरफेस पे रखते हैं एंड सरफेस थोड़ा ऐसा है जिसमें कि आपका जो कीबोर्ड है वो स्किड कर सकता है, तो इसकी वजह से आपका कीबोर्ड स्किड नहीं करेगा। इसको बंद कर देते हैं। कीज़ में आपको जो कलर मिल जाता है वो रेनबो बैकलिट मिल जाता है, तो आप इसको अंधेरे में भी यूज़ करेंगे, नाइट के टाइम यूज़ करेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी कीज़ को देखने में या फिर कीज़ को प्रेस करने में। एंड तो मैं आपको कीज़ की साउंड टेस्ट करा देता हूँ पहले। तो मैंने इसको काफ़ी टाइम के लिए यूज़ किया है एंड मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं आई अभी तक तो। बट थोड़ा सा अगर आप इसको 4-5 घंटे या उससे ज़्यादा लगातार यूज़ करेंगे तो आपकी फिंगर्स में थोड़ा बहुत पेन हो सकता है। बाकी मुझे ऐसा कुछ नहीं लगा, बिकॉज मेरे को आदत है कीबोर्ड को काफ़ी देर यूज़ करने की, तो थोड़ा बहुत पेन मेरे को वैसे भी हो जाता है क्योंकि मैं काफ़ी देर के लिए कीबोर्ड्स को यूज़ करता हूँ। तो मुझे ऐसा इसमें कोई प्रॉब्लम अभी तक नहीं नज़र आई है। तो काफ़ी सॉलिड प्रोडक्ट है। यहाँ पे पीछे की तरफ आपको HP की डिटेल्स भी मिल जाएंगी जो कीबोर्ड की डिटेल्स हैं। एंड अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। मैं अभी आपको इसकी लाइटिंग भी चेक करा देता हूँ। इसको मैं कनेक्ट कर देता हूँ। तो ये देखिए कुछ ऐसी है इसकी लाइटिंग। अगर मैं अपनी लाइट को ऑफ़ कर देता हूँ तो मैं आपको इसको एक बार अंधेरे में भी चेक करा देता हूँ। तो ये देखिए अंधेरे में कुछ ऐसा दिखता है हमारा कीबोर्ड। एंड अगर मैं लाइट को थोड़ा ऑन करके डिम करता हूँ तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारा कीबोर्ड दिखता है। एंड इसमें मेरे को अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। कीबोर्ड काफ़ी सॉलिड है। अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं गेमिंग के लिए तो भी आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। अगर आप इसको नॉर्मल डेली यूज़ के लिए परचेज़ करना चाहते हैं तो भी आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा,
आप वहाँ से जाके प्राइस चेकआउट कर सकते हैं या फिर इसको परचेज़ भी कर सकते हैं। तो ये थी हमारी अनबॉक्सिंग HP K300 की अनबॉक्सिंग की। एंड आपको वीडियो कैसी लगी आप मेरे को नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। एंड ऐसी ही वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। थैंक यू।